हेलो नमस्कार दोस्तों, सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। तो आप सभी को याद होगा यहाँ पे यूपीएससी 2020 प्री का एग्ज़ाम जो है वो अक्टूबर महीने से स्टार्ट होने वाला है। और आज के हम इस वीडियो में बात करेंगे कि क्या ये आपका यूपीएससी प्री का एग्ज़ाम जो फ्लड के कारण यानी कि बाढ़ के कारण ये एग्ज़ाम पोस्टपोन हो सकता है या नहीं। तो बने रहे इस वीडियो के साथ। आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो वही चल देने करते आज की वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सुनाओ, सबसे पहले आप यूपीएससी एग्ज़ाम के बारे में जान लो। ये एग्ज़ाम जो है वो इंडिया के वन ऑफ द टफेस्ट एग्ज़ाम में से एक है। अब मैं बात करता हूँ कि क्या ये आपका एग्ज़ाम जो है फ्लड के कारण पोस्टपोन हो गया नहीं, क्योंकि देखो सुप्रीम यहाँ पे आज से एक या फिर दो वीडियो पहले मैंने आपको बता कर कहा था कि उसमें एक सुप्रीम कोर्ट के लॉयर ने यहाँ पर ट्वीट किया था और उसमें उन्होंने एक काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ ये भी कही थी कि आपका एग्ज़ाम जो है कोविड-19 तो है ही है, कई जगह पर बाढ़ है, इसके कारण भी आपका एग्ज़ाम जो है वो पोस्टपोन होना चाहिए। ठीक है, तो आज की वीडियो में मैं यही बताने वाला हूँ, क्या ये आपका एग्ज़ाम जो फ्लड के कारण पोस्टपोन हो सकता है या नहीं। सो वेल देखो, इसके चांसेस मुझे 99% ऐसे लग रहे हैं कि नहीं होगा फ्लड के कारण। ठीक, क्योंकि देखिए यह फ्लड जो है हमारे ये जो है वो इंडिया में कोई एक साल की ये बात नहीं है, ये हर साल आपके हमारे यहाँ जो फ्लड आते रहते हैं। और ख़ास करके जो हमारे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा आते हैं। जस्ट लाइक आप नॉर्थ ईस्टर्न असम साइड चले जाओ, ठीक है, उधर वहाँ पे जो फ्लड काफ़ी ज़्यादा आता है। और इधर और आप अगर बिहार साइड आ जाओ तो इस साइड में यहाँ पे फ्लड काफ़ी ज़्यादा आता है। ठीक है, तो ये मैं बात करने वाला हूँ कि यहीं आपका जो ये फ्लड है ना, ठीक है, फ्लड के कारण काफ़ी कम चांसेस है कि आपका एग्ज़ाम जो है वो पोस्टपोन हो जाए। ठीक है, जो आपका मेन फोकस एग्ज़ाम पोस्टपोन कराने का जो मेन फोकस होना चाहिए वो आपका कोविड-19 पे ही होना चाहिए। ठीक है, कोविड-19 कारण ही एग्ज़ाम पोस्टपोन हो सकता है। बाकी मुझे अदर कोई रीज़न नहीं लगता जिसके कारण आपका एग्ज़ाम जो है वो पोस्टपोन हो, क्योंकि हर साल एक फ्लड तो हर साल आते जाते रहते हैं। ठीक है, आपने कभी सुना है कि फ्लड के कारण आपका कभी एग्ज़ाम पोस्टपोन हुआ? नहीं ना। तो एक यहाँ पे कोविड-19 के कारण ही जो भी हो सकता है वो कोविड-19 के कारण ही आपका एग्ज़ाम पोस्टपोन हो सकता है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद है, आप चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। गॉड ब्लेस यू ऑल।